हेलो एवरीवन। आज है संडे और संडे को थोड़ा ज़्यादा टाइम मिल जाता है गार्डन में स्पेंड करने का। तो चलिए देखते हैं मेरे गार्डन फैमिली के एक न्यू मेंबर को, जो कि है क्राउन डेज़ी फ्लावर। ये एक ऑर्नामेंटल प्लांट है और इसकी जो ये डार्जलिंग वाइट एंड येलो फ्लावर्स हैं, ये एक अलग ही डिफरेंस और मैजिक स्प्रेड करते हैं मेरे गार्डन को। कहीं कहीं पे इसको एडिबल पर्पस के लिए भी यूज़ किया जाता है। तो कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा।